हेलो गाइस वेलकम बेक टो मैं चैनल साइमा कलेक्शन आज इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही प्यारे प्यारे पट्याला सूट के डिजाइन लेकर आई हूँ कि आपको मालूम है कि आपके सूट का बॉटम कलेक्शन आपके लुग को पूरा बदनने की ताकत रखता है एक सिंपल सी कमीज को अगर आप स्टाइलिश चलवार के साथ कैरी करती है तो आपका लुग बहुत ज़ादा डिफरेंट बन जाता है यही कारण है कि आजकर लड़कियों में सलवार बॉटम को न्यू न्यू डिजाइन बहुत ज़ादा पापुलर हो रहे हैं तो चलिए हम आपको इस वीडियो में दिखाते हैं कि बहुत ही प्यारे प्यारे और स्टाइलिश पटियाला सलवार के डिजाइन और मुझे उम्मीद है कि ये डिजाइन आपको बहुत ज़ादा पसंद आएंगे इस तरह की सलवार को अब डिजाइनर कुर्टियों के साथ भी कैरी किया जा सकता है इन्हें आप लॉंग कुर्ती, शौट कुर्ती या फिर पार्टी या फिर शादी में आसानी से कैरी कर सकती है आज कल मार्किट में डिफरन डिफरन टाइप के सलवार के डिजाइन देखने को मिलेंगे अगर आपको भी सर्वार सूट पहनना पसंद है तो आप इस वीडियो की डिजाइन से आइडिया ले सकती है और अपने लिए कोई भी अच्छा सा डिजाइन सेलेक्ट करके अपने टेलर या फिर बुटिक से भी बनवा सकती है वीडियो बनाने का परपस भी यह है कि आपको बहुती कम टाइम में अच्छे अच्छे डिजाइन दिखाए जाएं अगर आपको भी गर्वी में जादा हैवी सूट पहनने का मन नहीं है तो ऐसे में आप सिंपल डिजाइन वाले पटियाला सूट को वियर कर सकती है इसमें आ पटियाला सूट जादा तर पंजाब में ही पहना जाता है लेडिज से लेकर गर्ल्स तक सभी इसे बहुत जादा पसंद करती है वो इनको डिफरंट टाइप से स्टाइल कर सकती है वहीं कुछ लेडिज ऐसी भी है जो पंजाबी कल्चर से बिलकुल अंजान है लेकिन वो सलवार सूट को बहुती जादा पसंद करती है ये तो सभी जानती है कि लेडिज को सलवार सूट पहना कितना पसंद होता है सलवार सूट में लेडिज ना केवल कमपरटेबल होती है बलकि देखने में भी स्टाइलिश लगती है आज की टाइम में कईम बॉलिवूट आजकर ट्रेंड में है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हैलफूल हो सकती है इस तरह की सलवार के डिजाइन पहन कर आप स्टाइलिश लोग क्रिएट कर सकती है जो लोगों को बहुत जादा अट्रेक कर सकती है आप इस तरह की सलवार भी खरीज सकती है या फिर आप इ की डिजाइन कैसे लगे कमेंड में जरूर बताइए और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें तो मिलते हैं न्यू डिजाइन के साथ तब तक तिल दन एंड टेक केर कि अरूआ ये watch जlar बाहने कर दो हॉण ळाल